इतनी अजीब अजीब जगहों पे मून को ढूंढने की कोशिश की है। हाँ। एक बार वो स्टेडियम पे थे कहीं पे और स्टेडियम में शो हो रहा है, अभी चांद मिले ही ना, बारिश आने वाली थी, बहुत 60-70 हजार लोग और वो शो करे जा रहे हैं। अभी 10 बज गए, 11 बजे, दिख ही नहीं रहा। ओ। तो ये बड़ी रोमांटिक चीज है, मैं बताऊं। हाँ। अपने प्लेन में मुझे क्लाउड्स के ऊपर लेकर गए अरे और वाह यार, क्या बात वहां पे हमने व्रत तोड़ा। I लेकिन don't think बादलों में anybody has ever बादलों done में this. बादलों में सिर्फ व्रत ही तोड़ा फिर। मिठाई भी खाई।